सफेद एक सफेद चिक थी जो हर दिन इंसानों के बीच रहती थी, पर कोई उसे अपना नहीं मानता था। सब उसे बस प्यारा खिलौना समझते। वो मुस्कुराती पर अंदर से टूटती जाती। एक दिन बारिश में अकेली बैठी रही, किसी ने पुकारा नहीं। उसकी आखिरी सांसों में बस यही ख्वाहिश थी, काश कोई उसे समझता, इंसान नहीं बस साथी बनकर। लाइक सब्सक्राइबर जब भी नहीं किया।